बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप लोग देख रहे हैं कुकिंग विद रिफ़त और आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जो कि है खांसी के इलाज पे बेहतरीन रेमेडी, जिससे इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप 3 दिन तक इसका इस्तेमाल करें, आपको खांसी का वाज़िया फ़र्क महसूस होगा। जैसा कि सर्दी जा रही है, आती हुई सर्दी और जाती हुई सर्दी, जैसा कि इस तरह के नज़ला ज़ुकाम और खांसी के मसाइल बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसमें आप एहतियात किया करें। जैसा कि गला ख़राब, नज़ला ज़ुकाम हो तो आप इस तरह की रेमेडी यूज़ किया करें ताकि बिगड़ने से पहले ही हम इसको कंट्रोल कर लें। तो चलिए ये हम रेमेडी स्टार्ट करते हैं। मेरे पास है अदरक और साथ है एक लेमन। तो अदरक का मैं एक पीस ले लूँगी। मैंने एक पीस अदरक का ले लिया और इसके इस तरीके से छिलके उतार लेंगे। आप ये अदरक के छिलके जो है इनको अगर फेंके ना तो इनसे आप चाय भी पका सकते हैं। इससे चाय का टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। तो यहाँ पे इनके मैं रफली पीसेस कर लूँगी अदरक के। अदरक जो हमारे खून में कोलेस्ट्रॉल लेवल है इसे कंट्रोल करती है। इसके अलावा अदरक जो है हमारी बॉडी को कोल्ड एंड कफ, खांसी और जो ठंड लगने के मसाइल होते हैं उनसे फ़ाइट करने में हमारी हेल्प करती है। इसके अलावा एक ले लेंगे लीमू के छिलके उतार लेंगे। लीमू को भी इस्तेमाल करेंगे और साथ इसके छिलके भी हम इस्तेमाल करेंगे। लीमू के छिलके जो हैं इनमें जो गला ख़राब होता है और ठंड लगने के मसाइल होते हैं इनमें हमारी हेल्प करते हैं। तो ये जो लीमू के छिलके हैं ये भी हमने उसी पैन में डाल लेने हैं। तो अब मैं ले लूँगी यहाँ पे एक पैन। इसके अंदर डाल देंगे 1 लीटर पानी। इसके अलावा अब मैं यहाँ पे ले लूँगी क्लोव यानी कि लौंग। ये 3 से 4 अदद लौंग मैं इसके अंदर डाल दूँगी। लौंग जो है ये हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हैं। इम्यूनिटी सिस्टम हमारा कंट्रोल होगा तो हम बीमारियों से भी बचे रहेंगे। तो अब हम इसको 5 से 6 मिनट तक इसे उबाल देंगे अच्छे तरीके से। उबलने के बाद हमने इसको 5 से 6 मिनट तक पकाना है। वो ड्रिंक जो है हमारा वो पक रहा है, तैयार हो रहा है, तो हम यहाँ पे लीमू का जूस निकाल लेते हैं। यहाँ पे जिस लीमू का छिलका हमने यूज़ किया है इसी लीमू को काट के हम इसका जूस भी यूज़ करते हैं। नॉर्मली हमारे यहाँ पाया जाता है कि नज़ला ज़ुकाम, खांसी हो तो या गला ख़राब हो तो लीमू किनू को इस्तेमाल नहीं करते, जबकि लीमू ऑरेंज किनू में विटामिन सी ज़्यादा पाए जाते हैं। तो अब हम कोई भी बर्तन ले लें, कोई भी केटल, कोई भी इस तरह का ले लें। तो इसके अंदर अब हम डाल देंगे लीमू का जूस जो मैंने निकाला है। और अब हम ये जो कहवा रेडी किया है, लीमू के छिलके, लौंग, इस तरह की चीज़ें, ये इनका कहवा इसके अंदर डाल देंगे। और ये इसके बाद ऑप्शनल है कि ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर डाल सकते हैं। ज़्यादा अच्छा असर रहेगा या फिर आप ना डालें। और ये आपने बना के रख लेना है और इसका इस्तेमाल आपने दिन में 2 से 3 मरतबा करना है। हल्का नीम गरम इसका इस्तेमाल करना है। और अब फिर हम इसको एक कप में डालेंगे और जब इसका टेम्परेचर कम हो जाएगा तो अब फिर इसके अंदर हम शहद डालेंगे। और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो मुझे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।